थोड़ा थोड़ा पानी मैंने लगाते हुए डो को अच्छे तरीके से गूंद लिया है। इस तरीके से अब हम हथेली की मदद से हम इसको रब करते रहेंगे। इसमें अब पानी और शामिल नहीं होगा। देखिए डो अच्छे तरीके से गूंद चुका है ये। अब इसको 5 मिनट के लिए इसी पोजीशन पे रहने देंगे और हम दूसरा स्टेप कर लेते हैं। स्टफिंग तैयार करते हैं कचौरियों की। कचौरियों में स्टफिंग के लिए मैंने 1 प्याली निम्को लिए। इसमें से मैंने पीनट्स और चने अलग कर लिए, वो हम बाद में शामिल करेंगे। इसको मैं ग्राइंडिंग जार में शामिल करके इसको मैं पाउडर फॉर्म में ले आऊँगी। देखिए निम्को को मैंने कितने अच्छे तरीके से पाउडर फॉर्म में मैंने पीस लिया है। अब इसमें मैं 2 खाने के चम्मच हरी चटनी शामिल करूँगी। निम्को बहुत चटपटी सी है और ये हरी चटनी भी बहुत मज़ेदार सी। इस हरी चटनी को बनाने के लिए मैंने थोड़ा सा हरा धनिया, बहुत थोड़ा सा पुदीना, 1 हरी मिर्च, ज़ीरा पाउडर, थोड़े से सेव, नमक और काली मिर्च मैंने ली थी, उसको मैंने अच्छे तरीके से मिला के मिक्स करके मैंने इसको चटनी बना ली है। अब हम इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। तो आपने बहुत सी किस्म की कचौरियाँ